भाई जो भी प्रेमनगर आईएसबीटी देहरादून से आएगा वो प्रेमनगर के रास्ते मत आना। यूनिवर्सिटी के पास जो नंदा की चौकी के पास जो पुल है वो पूरा टूट चुका है। पानी का बहाव बहुत तेज है, बहुत ज़्यादा पानी है। आप देख सकते हैं कैसा पानी बह रहा है। कृपया इधर से ना आए, पूरा पुल बह चुका है। लोग जुटे हैं यहाँ पर देखने के लिए। पानी देखिए क्या खतरनाक पानी है। मैं जब से देहरादून में रह रहा हूँ इतना पानी पहली बार देखा। आप तस्वीरें देखिए, गर्मी लगी है, उसमें भी करेगी बहुत अच्छी थी। यहाँ नहीं है, यहाँ नीचे से पानी कटा कर रहा है, नीचे से कट रहा है पानी। यहाँ भी खतरा है, यहाँ से पीछे हट जाओ यार।